रोटी कपड़ा एंड मकान गाइस। अरे कपड़ा मकान छोड़ो यार, रोटी खिला दो यार। तुमने कभी रितु के हाथ का मलाई कोफ्ता खाया? उंगलियां चाटते रह जाओगे बॉस। ओके गाइस, तुम लोगों ने कभी सिड के हाथ का खाना खाया? सिड? उंगलियां चाटोगे नहीं, चबाते रह जाओगे। क्या बात कर रहे हो? ओके गाइस, क्या खाओगे? कश्मीरी मुर्ग या फिर मटर पनीर? मटर पनीर। ओके। जय हो रितु। अजी आपको देखकर ही तो ये डिजाइन आया है। ओनिडा माइक्रोवेव 1 टच ऑटो कुक मेनू के साथ बस बटन दबाओ और आपकी फेवरेट डिश रेडी। तुमको देखा तो ये डिजाइन आया। ओनिडा।